हेलो हाय जय जगन्नाथ। तो आज आम बुलवा आम गाँ। तो चलतु आम गाँव में कौन कौन अच्छी जहाँ भी अच्छी आपन को देखईदेवी। चलतु। ओ माय गॉड। नो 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 नो। सो गाइज देखिपे ये हूँ आमर गाँव बिल। बहुत मस्त नजर अच्छी एबे कहीं आमर एबे धान फसल चली। तो ग्रीन ग्रीन सबुआड़ देखिपे पूरा शीत दिन भी आसीगला टिके टिके चार्टा बेलू टिके थंडा भी पड़िया स्टार्ट है। यहाँ हूँ आमर नालबंध। ये आम पिला बेल कटेचु आउट बहुत मजा मस्ती करूँ जाल पकऊ गाधऊ बहुत बढ़िया लगे ये। आउ देखिपे ये सब जगह आमर से गोटे बिल अच्छी आउ गोटे बाड़ी भी अच्छी। तो छेली ये चरती बहुत सारा गोपाल रुहंती। तो ये महिषी गाधाती यही जगह। तो आपन को सब देखी से गोटे मठ अच्छी से जो देखा से गोटे मठ आमर साधु बाबा मठ। तो एमती आमर रोड एबे एटा एक्चुअली कादुओ रास्ता थिला किंतु ये तीन चार वर्ष हम बिल जेहेतु दी साइड रे रोचे। तो गवर्नमेंट को पक्का रास्ता कर देछि। एटा पूरा एनएच को लगी कटक पारादीप रोड को लगी। तो बहुत सुविधा हो गलानी आग अपेक्षा। तो आगु को चलतु देखौछि मु। एबे आमे देखुचे सूर्य किरण एपटू आसी। तो मो मुह भलसे देखा जाउनी पूरा ग्रीन ग्रीन देखि पारुथिबे। तो एपट को देखै दउछि पूरा सूर्य किरण पूरा चमकुची मुह भी पूरा ग्लो कर दउछि। एटी ताଳ गछ बहुत सारा अच्छी बहुत सारा घड़घड़ी मारले एटी ताଳ गछ उपरे ही मारे। तो ताଳ गछ रहिबा निहाती दरकार। ओके कहीं मनीषों भल यही दृष्टि जे घड़घड़ी जहाँ भी आसो ताଳ गछ नहीं जाए। छेली सागर कुकुर से मिसी गले सागर जना पड़ना पाँचटा। ये तो माई ये अलग ब्रीड लगुच डेंगा डेंगा डेंगा। हाँ ओहो डेंगा डेंगा देखा जाऊँ। तो मुझे कहली पछपटे भी रूम उठी। गाइज ये गोटे घुषुरी फार्म है। चलते देखा ता भर केमती कौन घुषुरी रोचंती। फास्ट टाइम आपको देखी चलतु। ओहो भाई पूरा रडी अलग प्रकार हो। भाई अलग प्रकार रे भाई। हाँ अलग से ए भाई रे कि आवाज करूचंती रात्रि आसिले डर माड़िबो पूरा। ओहो मत लगे पछपटू कि गोटे आटाक कला सिंह भाया लगुच सब जाक। चुप चुप सब शांत हो जाओ समस्त को मिल मरामरी हो जाता भितर। भाई ओ माय गॉड भाई ये भाई इधर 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 बहुत
पागला हो गले खाइबा दूर दूर पकई दियो पड़े छाड़ चढ़ा मोटा ट्राक्टर जमी खाल पड़गले साउंड करे नहीं उठला बेलू सेमती रड़ी कर हाँ से गोटे दीटा अच्छा खाया को मिलगले शांत हाँ ये छुआ देले आहरी बढ़ेब मत लगुच साड़ को फार्म भाई रे एटा अंडराटा एटा पूरा अटैक करदेव से पूरा बैरिकेड दिया ही रखाई टिके रही जाओ रे भाई को भाया दांत देखी पार्सन ना ये बापरे हाँ हाँ मजाटा लगे हाँ फास्ट इन्वेस्ट करिया पड़ो भाई यहाँ तो सबुठ बड़टा अंडराटा ना सिंगल भाया यहाँ पूरा रही बैरिकेड रे जा खाई शांत पड़ जा मारला एमती मरामरी हे मरामरी है सब नाली पड़ी बोधे बेक गुड़ा हे भर मरामरी हाँ आज भर मरामरी होती जार बल जहाँ पेली पकेला ये तो आम चल ये दिन में भल वर्षा दिन में सब काटी कुटिकी नहीं खाया दवाक पड़ो ओदा हेले तो चम फम छाड़ो ना जमा बाहर सो गाइज आशा करुँची आपन को आम गाँ बुले देखई पारी तो आपड़ देखिले ये गोटे घुसुरी फार्म अच्छी एवं नुआ नुआ धड़ा घुसुरी गाँ टी डेभलप करुँची तो ये आपणकर देखिपे पूरा ग्रीन ग्रीन पूरा धान चाष होती चारिपट आमर सेपटे गोटे बिल भी अच्छी तो यपट को जब आम देखा यपटे आपणकर गोरखनाथ टेम्पल विश्व प्रसिद्ध गोरखनाथ टेम्पल आप जानी शिवंकर मंदिर तार अपोजिट साइड एपटे साराला मंदिर माँ झंकड़ साराला बासिनी तो मुझे गली या भितर निहाती भाव आपन को देखी तो भिडियोटी जब भल लगी लाइक शेयर कमेंट सहित सब्सक्राइब करने को भूलिए पुणी देखा नेक्स्ट वीडियो जय जगन्नाथ।